हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अर्चना है और आज मैं अदरक और हल्दी की एक रेसिपी लेकर आई हूँ। यह रेसिपी नई रेसिपी नहीं है बल्कि बहुत ही पुराना ट्रेडिशनल रेसिपी है। जब भी किसी को सर्दी जुकाम लगता है, सीने में कफ बैठ जाता है या फिर जब महिलाओं को नई जब बच्चे को जन्म देती हैं तो उस टाइम इसे खिलाया जाता है ताकि उनके बॉडी में शक्ति आए, हड्डी मजबूत हो, इम्यूनिटी बढ़े, हीमोग्लोबिन बढ़े और बॉडी को गर्म रखे, कफ और जुखाम से छुटकारा दिलाए। जब किसी को निमोनिया हो जाता है, गले में बहुत ज़्यादा कफ होता है, सांस लेने में दिक्कत होती है और कई तरह की परेशानी होती है तो इसे खिलाया जाता है। यह बहुत ही ट्रेडिशनल है। इस तरह से अगर आप हल्दी और अदरक को खाते हैं तो 5 से 6 दिन में आपका जुखाम और कफ पूरा ठीक हो जाएगा। आप ताकत महसूस करेंगे और हड्डियों में जान आ जाएगी। तो चलिए देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। सबसे पहले हम अदरक और हल्दी को ग्रेट करके तैयार करेंगे। इसे हम मिक्सर ग्राइंडर में भी पीस सकते हैं और ग्रेटर से भी ग्रेट कर सकते हैं। तो जिस तरह से आपको सुविधा हो उस तरह से इसे ग्रेट करके तैयार करें। अदरक और हल्दी को ग्रेट करके तैयार कर लिया है और इसके अंदर जो रेशा था उसे मैंने अलग से इकट्ठा कर लिया है, इसे हटा दिया है। अब हम सबसे पहले 200 ग्राम घी लेंगे। जितना आपको बनाना है उसी हिसाब से घी का मात्रा भी रखेंगे। तो जितना मैंने हल्दी और अदरक लिया है तो ये लगभग आधा किलो तैयार होगा। तो इसमें हमें डाला है 200 ग्राम करीब घी। कम से कम 200 ग्राम और ज़्यादा से ज़्यादा 300 ग्राम तक डाल सकते हैं। घी जब गर्म हो जाए तब इसमें हमें डाल देना है हल्दी और अदरक को। तो सबसे पहले हम हल्दी डालेंगे, अदरक भी डाल देंगे। सारा डालने के बाद इसे अच्छी तरह से चलाएंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। अदरक और हल्दी को लगभग 2 मिनट भूनेंगे और उसके बाद हम डालेंगे इसमें गुड़। यहाँ पर मैंने 400 ग्राम लिया है। इसे तोड़ कर इसमें डाल दिए जाएंगे। गुड़ डालकर इस तरह से चलाएंगे और लगभग 30 सेकंड आप पकाएंगे तो देखेंगे कि गुड़ पिघल चुका है। अब मैंने लिया है 10-12 छुहारे, 50 ग्राम बादाम, 50 ग्राम किशमिश, 50 ग्राम नारियल और कुछ खड़े मसाले मैंने ले लिया है जिसमें 6-7 छोटी इलायची, 3 बड़ी इलायची, 1 जायफल, 2 स्टार, 10-12 लौंग और आधा चम्मच करीब काली मिर्च ले लिया है। 2-3 दालचीनी का टुकड़ा भी ले लिया है। तो इन सभी को पीस कर इसमें डालेंगे। तो सबसे पहले हम छुहारे को तोड़कर डाल देंगे क्योंकि छुहारे को पकने में टाइम लगता है। इसके बाद हम बची हुई चीज़ें डालेंगे। बादाम को भी मैंने तोड़कर तैयार कर लिया है और छुहारे भी मैंने इसमें डाल दिया है। तो बादाम भी डाल देंगे। इसके साथ ही हमें किशमिश को भी 2 टुकड़ों में काटकर सारा इसमें डाल देना है। और अब हम करेंगे नारियल और खड़े मसालों को एक साथ पीसकर तैयार करेंगे। खड़े मसाले को आप चाहे तो थोड़ा गरम भी कर सकते हैं या फिर बिना गरम किए भी इसमें डाल सकते हैं। अब हम देख रहे हैं कि यह सूख चुका है। बीच में मैंने गैस ऑफ कर दिया था क्योंकि मैं नारियल छुहारे को तैयार कर रही थी। आप पहले से तैयार करके रखें। नारियल और खड़े मसाले भी पीसकर तैयार हो चुका है, इसे भी इसमें डाल देंगे। सब कुछ डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिलाना है और लगातार चलाते हुए लगभग हमें 2 मिनट धीमी आंच पर और पकाना है। पकते हुए 2 मिनट हो चुका है और मैंने गैस ऑफ कर दिया है। अब हम इसे ठंडा होने देंगे। जैसे यह ठंडा होगा घी को सोख लेगा। इसके बाद हम इसे एक बर्तन में रख लेंगे और 1-1 चम्मच दूध के साथ खाएंगे। होममेड च्यवनप्राश बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरह से आप अपने घर में बनाइए और हफ्ता 10 दिन तक आप इसे खा सकते हैं। सुबह और शाम 1 चम्मच दूध के साथ या पानी के साथ कैसे भी आप इसे खा सकते हैं। यह आपको बहुत ही शक्ति देगा, खून बनाएगा, गला साफ करेगा, फेफड़ा साफ करेगा और हड्डियों को मजबूत करेगा।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और लेटेस्ट रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।